सूरह अल बकरा 2 की 185 आयत है, शहरु रमदान लदी उन्जिल फील कुरान हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान फमन शहिद मिनकुम अश्शहर फल यसुमु वमन कान मरीदन औ अला सफर फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں نازل کیا گیا قرآن, قرآن کے معنی پڑھائی, لوگوں کی ہدایت کے لیے, اور جو وضاحت ہے اور خاص ہدایت ہے اور فرقان, اچھے اور برے کی فرق کرنے والا. بس تم میں سے جو کوئی اس مہینے میں گواہ ہو بس وہ ضرور روزے رکھے, اور جو کوئی مریض ہو یا سفر میں ہو بس وہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر لے. اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ رکھتا ہے اور تمہارے ساتھ تنگی کا ارادہ نہیں رکھتا تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی کرو اس پر جو اس نے تمہیں ہدایت دی اور تاکہ تم شکر کرو. اب جناب یہ جو آیت ہے یہ عام طور پہ ہر آدمی, مطلب جیسے رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, ہمیں معلوم ہے رمضان کا مہینہ ہے اور اس میں ہی روزے رکھے جاتے ہیں. تو یہ ہم, ایک تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقویٰ کے لیے بتایا تھا, اب یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ یہاں اور بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ ہم رمضان کے مہینے میں روزے کیوں رکھ رہے ہیں, رمضان کے مہینے میں کہ ہم روزے کیوں رکھ رہے ہیں. تو یہاں لکھا شہر رمضان الذی انزل فی القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. مقصد قرآن نازل کا ہے ہدل للناس, لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا گیا. وبینات من الہدى والفرقان, واضح نشانیاں ہدایت سے, اور فرق کرنے والا فرق کر دیتا ہے یعنی تمیز کر دیتا ہے سچائی اور حق, باطل یا جھوٹ, سچ کا فرق کر دیتا ہے, ہر چیز کا فرق کر رہا ہے وہ. فمن شہید منکم الشہر فلیصم, جو کوئی اس مہینے میں گواہ وہ روزے رکھے. تو روزے رکھنے کی بیسک بنیادی عبادیاں اس آیت میں ہمیں کیا پتہ چل رہی ہے, ایک تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو معاشرے میں میڈیکل سائنس ڈھونڈ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا تلاش کر رہے ہیں کہ جناب وہ روزے سے میرا وزن کم ہو جائے گا, کوئی کہہ رہا ہے میرے روزے سے یہ ہو جائے گا, کوئی کہہ رہا ہے روزے سے یہ ہو جاتا ہے, ڈاکٹر یہ بتا رہے ہیں, اللہ کچھ اور بتا رہا ہے کہ روزہ کیوں رکھنا ہے آپ نے اس مہینے میں. کیا ہوا تو قرآن کا نزول ہوتا ہے اس مہینے میں, اس لیے روزہ رکھنے کو کہہ رہا ہے. اور وہ قرآن کے نزول سے کیا ہو رہا ہے, وہ ہدایت ہے لوگوں کے لیے, اس سے آپ کو ہدایت مل رہی ہے, ہدایت مل رہی ہے آپ کو, اور واضح تمیز کر رہا ہے سچا حق اور باطل کی. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ سے کہہ رہا ہے روزے رکھو. اگر آپ قرآن سے ہدایت نہیں لے رہے اور اس مہینے میں قرآن سے واضحات نہیں لے رہے تو یہ روزے رکھنے کا فائدہ کیا ہوا بھائی؟ مگر آپ صرف سمجھ رہے کہ صرف کھانا پینا بچپن میں, بچپن سے اور ہمارے جنریشن ٹو جنریشن چلی جا رہی ہے, یہ نہیں بتایا جا رہا, خود کو بھی نہیں پتا کہ ہم روزے کیوں رکھ رہے ہیں. تو میں نے آپ سے کہا تھا نا فزیکلی ایک روزے ہیں اور ایک سائیکولوجیکل ہوتا ہے. کتنا سوچیں آپ رمضان میں آیا ہوں گی آیتیں اگر آپ اس کو غور سے توجہ سے پڑھیں گے, کیونکہ آپ نے ویسے کھانے پہ بھی پابندی لگا دی, پینے پہ بھی پابندی لگا دی, تو آپ کا ریزسٹنس پاور بڑھ رہا ہے, تقوی آپ کا بڑھ رہا ہے, ڈیفینس میکینزم آپ کا بڑھ رہا ہے, تقوی حفاظت کرنے کا جو میکینزم ہے آپ کے سسٹم اللہ نے بنایا وہ آپ بڑھ رہا ہے, کیونکہ اللہ خود قرآن میں کہتے ہیں تقوی بڑھتا ہے اس سے آپ کا. تو آپ کنسیو اللہ کی بات سمجھ میں, کیونکہ زیادہ زندگی اتنے زیادہ غلط کاموں میں انوالو ہے, یہ واحد مہینہ جس میں آدمی کوشش کرتا ہے بہتر ہونے کی, تو وہ قرآن کی ہدایت لے گا, اسے ہدایت دینا اسے, یہ پرپز ہے قرآن روزہ رکھنے کا. سورہ البقرہ 2 اس کی 183 آیت, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے لوگوں جو ایمان لائے تم پہ روزے لکھ دیے گئے جیسے تم سے پہلے لوگوں پہ لکھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو. تقوی کا مطلب حفاظت کرو, اپنی نفسیات کی حفاظت کرو اللہ کی آیات کے ساتھ جو اللہ نے قرآن رمضان مہینے میں, رمضان کے مہینے میں نازل کیا ہے, اس سے آپ کو ہدایت پہنچے گی. اچھا اب آپ یہ دیکھیے مزے کی بات یہ ہے
कि आयत ये लिखी हुई है, आप देखिए लिखा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, क्या लिखा हुआ है, ए वो लोगों जो ईमान लाए। तो ये अगर मैं आपसे पूछूं ये किन लोगों से अल्लाह खिताब कर रहा है, ईमान वाले, आज की अभी की बात हो रही है, यहां तो या का मतलब था अभी के, या अय्युहल्लज़ीना आमनू का मतलब ए वो लोगों जो ईमान लाए, यानी जो आज जो बैठे सुन रहे हैं इनसे अल्लाह खिताब कर रहा है, ए वो लोग जो ईमान लाए। सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं? आप हैं आजकल के ईमान वाले, बनने की कोशिश करेंगे, आप कहेंगे हम ईमान वाले नहीं है, लेकिन चलिए या अय्युहल्लज़ीना आमनू अल्लाह कह रहा है, ए वो लोग, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजे लिख दिए गए तो आप लोग रोजे रख रहे हैं, कमा कुतिबा अल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे तुमसे पहले लोगों के ऊपर लिखे गए, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तक्वा इख्तियार करो। तो मुझसे पहले कौन है, मेरे बाप दादा हुए, मेरे अब्बा हुए, उनके बाप दादा थे, यही हुआ ना, कोई गलत मुश्किल बात सही है? अब आप इसे 14 साल पहले रखी शायद को, 14 साल पहले जब कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, तो उस जमाने में 14 साल पहले लोगों से कह रहा है, उस जमाने के ईमान वालों से, कि तुम पे रोजे लिख दिए गए जैसे तुमसे पहले के लोगों के ऊपर रोजे लिखे थे। समझ आई आपको? तो अब आप सोचिए कि वो कहें कब लिख तो दिए, कब रखे हम? तो कहता है शाहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फील कुरान हुदल लिन्नास, रमजान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, जिसमें नाजिल हुदल लिन्नास, वो बयिनात मिन अल-हुदा वल फुरकान, और वाज़ेह निशानी हिदायत की और फुरकान की, फमन शहीद मिनकुम अश-शहर फलयसुम, और जो कोई उस महीने में गवाह वो रोजे रख ले। तो पहले कुरान होगा तो रोजे रखे जाएंगे, रमजान जब भी होगा तो रोजे रखे जाएंगे। रमजान में क्या होता था, रोजे रखना है रिलेटेड विद कुरान, और अल्लाह ने कुरान में खुद बता दिया सूरह तौबा उसकी 34 में, एक साल में 4 महीने मोहतरम, उसमें से पहला मोहतरम महीना रमजान, और इस रमजान में कुरान नाजिल किया गया, और इस रमजान के महीने में रोजे रखने को कहा गया। तो यह हर जमाने में होना चाहिए, और हर जमाने में रोजे रखे जाते हैं, और हर जमाने में तरावी होंगी, हर जमाने में सलात कायम की जाएगी, हर जमाने में रोजे रखे जाएंगे, कुरान पढ़ा जाएगा। अब जनाब आया सवाल आएगा रमजान की क्या कंडीशन है रोजे के अंदर, क्या करना है? पेज नंबर 17-18, उहिल्ल लकुम लैलतस सियाम लैलतस सियाम रफतु इला निसाइकुम हुन लिबासुल लकुम अंतुम लिबासुल लहुन علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون। तुम्हारे लिए रोजे की रातों में हलाल कर दिया अपनी औरतों से बेहुदा गुफ्तगू करने के लिए, वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिबास हो। अल्लाह जानता है, अल्लाह ने जान लिया कि तुम अपने नफ्सों की खयानत करते थे, बस वो तुम्हारे ऊपर लौटा और तुम्हें इसके बारे में माफ कर दिया, बस अब उनसे तुम मुबाशरत कर लिया करो, यानी रातों में, और ढूंढो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिख दिया और खाओ और पियो यहां तक कि फजर से तुम्हारे लिए वाजे हो जाए सफेद धारी काली धारी से, फिर तुम रात की तरफ रोजे पूरे कर लो, और तुम उनसे मुबाशरत न करो जब तुम मसाजिद में एतकाफ कर रहे हो, ये अल्लाह की हुदूद है, बस तुम उनके करीब ना हो। इसी तरह अल्लाह लोगों के लिए अपनी आयात बयान करता है ताकि वो तक्वा अख्तियार करें। अब इसमें हमारी यहां इस आयत में अब आएगी बात, सबसे पहले तो रोजों में क्या हमको करना है, खाना पीना है, उसकी टाइमिंग्स क्या है और क्या खा सकते हो। तो पहली बात तो कुरान में लिखा है खाने पीने का, आपको पता होना चाहिए, हलाल और हराम का एक अलग टॉपिक है कि हलाल क्या हराम क्या है। हराम चीज आप तो वैसे ही नहीं खा सकते सिवाय एक्सेप्शन के, इमरजेंसी के अलावा। जो हलाल खाना अल्लाह ने तैयब चीजें जो अल्लाह ने बयान की है, चाहे वो फ्रूट्स हो, चाहे वो सब्जी हो, चाहे वो गोश्त हो, जो हलाल और तैयब है, वो पानी हो या शरबत हो,
یہ کوئی بھی حلال اس پہ پابندی لگائی ہے, یہ یاد رکھیں آپ. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ کہنے کھانے پینے کا روزہ ہے نا, میں اپنی بیگم کے ساتھ کوئی کچھ کرنا چاہ رہا ہوں, ہاتھ پر لگا لوں, کچھ ایسی بات کرنا چاہ رہا ہے. لوگ بڑے عجیب قسم کے لوگ ہیں, میں نے قرآن میں کہا لکھا دکھائیے. تو یہاں اللہ کہہ رہا ہے حلال کر دیا ہے تمہارے لیے روزے کی راتوں میں, جو بےحودہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں آپ, جو کرنا چاہتے ہیں رات میں کریں جب روزہ کھل جاتا ہے. سمجھ آئیے آپ کو بات؟ تو روزے کی حالت میں منع ہے یہ. یہ ایک بات بتا دی. دوسری اب چیز میں بتا رہی ہے کہ یہ ہے ٹائمنگس, کہ ٹائمنگس یہاں ہیں. ٹائمنگ بھی دو دو چل رہے ہیں دنیا میں, پتہ ہے آپ کو. تو ٹائمنگ میں اللہ نے کہا وکلو وشربو, کھاؤ پیو, یعنی طیب چیزیں, حلال چیزیں. حتی یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسود من الفجر, فجر سے, فجر میں سے تمہارے لیے واضح ہو جائے سفید دھاری کالی دھاری سے. ابھی میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ فجر جو ہوتی ہے, یعنی کہ آپ دیکھیے رات ہو رہی ہے, ابھی اس وقت باہر نکلے رات, آپ جائیں چھت پہ جا کے دیکھیں چاروں طرف آپ کو رات نظر آئے گی, رات نظر آئے گی نا, اندھیرا. لیل کہتے ہیں رات, اندھیرا. اب وہ کہہ رہے کہ آپ کھا پی کب تک سکتے ہیں, وہ ٹائمنگ کیا ہے جب تک آپ کو اجازت ہے کھانے پینے کی. یعنی رات کی کالی کالک چھا رہی ہے, اوپر جا کے چھت پہ کالک چھا رہی ہے. یہ کالک میں ہلکا سا فرق سفید دھاری کا آ جائے, جب تک کالی دھاری کا سفید دھاری, یعنی سفیدی دھاری کالی دھاری سے فرق نہ ہو جائے, وہ سمجھیے آپ بات اس سے پہلے پہلے تک کھا سکتے ہیں. سنائی دے رہا ہے آپ لوگوں کو؟ نہیں سمجھ رہا. اوپر چلے گئے چھت پہ, اوپر دے کر رات نظر آ رہی ہے, آپ کھڑے ہو جائے رات دے. اب مولوی صاحب نے اذان دے دی, میں تو کھجور کھا رہا ہوں. ارے کیا کر رہے ہیں؟ میں کھجور کھا رہا ہوں کیونکہ مجھے رات نظر آ رہی ہے, مجھے سفید دھاری نظر نہیں آ رہی. آپ کو نظر آ رہی ہے کالی کالک ہے, کالک ہے, کالک ہی کالک ہے. جب تک ہلکا سا فرق سفید دھاری کا نظر آئے جب تک کھا سکتے ہیں آپ. تو یہ کہلا جاتا ہے ایک ہلکا سا فرق, ٹچ جسے کہتے ہیں, کالی دھاری اور سفید دھاری کا فرق. تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہاں تک کہ سفید دھاری اور کالی دھاری کا فرق آ جائے فجر سے, صحیح ہے. اب آئیے ثم اتم الصیام الی اللیل, پھر وہ پورا کر لے روزے کو رات کی طرف. تو یہ کون سا ٹائم بنے گا؟ اب یہ دن چل رہا ہے, دن چل رہا ہے, روشنی چل رہی ہے. اب کون سا ٹائم ہوگا یہ جا کے, یہ کہ وہ ٹائم وہی ٹائم بن جائے جو ٹائم وہ تھا. جیسی سفید دھاری سفیدی ذری سی فرق پڑ گیا دیرے میں, تبدیل ہو, فرق ہو گیا, تو کون سا ٹائم ہے؟ مغرب ہے, کیونکہ رات نہیں ہوتی. وہ ایگزیکٹلی سیم ٹائم لکھا ہوا اللہ تعالیٰ. اب یہاں کیا ہو رہا ہے کہ جو ہمارے سنی حضرات ہیں وہ صبح غلطی کر رہے ہیں, پہلے سے بند کرے بیٹھے ہوئے, شیعہ کہنا بھی نہیں ہم کھول سکتے, اور رات میں وہ کہہ رہا بھی نہیں رات ہونے تو پہلے. وہ اندھیرے میں وہاں کر رہے ہیں, یہاں اندھیرے یہاں کر رہے ہیں, دونوں غلط کر رہے ہیں. ایکچولی وہ ٹائم ٹوائلائٹ ٹائم ہے, ٹوائلائٹ ٹائم کہلاتا ہے کہ جہاں پر دونوں کا چینج ہو رہا ہے, یعنی اندھیرا چینج ہو رہا ہے انٹو روشنی, روشنی چینج ہو رہی ہے اندھیرے میں, وہ ٹائم ہے. تو مغرب جو صلاح ہے اس میں, یعنی دن جو ہے وہ ایک دم چینج, پورا رات نہیں ہو گئی. تو وہاں لکھا ثم اتم الصیام الی اللیل, یعنی رات میں نہیں رات کی طرف. اگر یہ ہوتا فی اللیل تو ہوتا رات میں, یعنی پوری رات کا انتظار کر رہے ہیں, پوری رات ہو جائے. جیسے کہ وہ جو رات میں ہم روزہ بند کر رہے ہیں, روزہ ہم کب بند کر رہے ہیں؟ اے کالی اور سفید دھاری کے فرق میں, یعنی کہ پیسے رات میں بند کیے بیٹھے ہیں, کر لیں وہ الگ بات ہے, کر سکتے ہیں آپ. تو یہ جناب یہاں پر آ گئی بات کہ آپ یہ سمجھ گئے روزہ کھولنے کے ٹائمنگز کیا ہیں. وہ ٹوائلٹ ٹائم ہے, نہ پوری رات ہے وہ, ایون بند کرنے کے ٹائم بھی جو ہے اس میں ہلکا سا فرق آ جانا چاہیے, باریک سا فرق, ایک دھاری جیسا فرق بھی آ جائے گا تو آپ روک دیں گے. ٹو بی آن دا سیف سائڈ اگر آپ پہلے کر رہے ہیں تو کوئی غلط نہیں کر رہے, لیکن اگر آپ ڈیلے ہو جاتے ہیں کسی وجہ سے تو آپ کو پتا ہے کہ میں ابھی ٹائم ہے میرے پاس ٹائم ہے, اس کی اذان سے مت گھبرائیں. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو, یعنی پہلے بند کر لینا غلط کام نہیں ہے, بات سمجھ آ رہی ہے؟ کیونکہ آپ نے ٹو بی آن دا سیف سائڈ آپ نے اندھیرے میں بند کر لیا, لیکن آپ کو پتا ہے کہ میرے پاس ٹائم ہے, میں دیر ہو گئی مجھے آج,
उठने में कुछ बात हो गई, बेगम ने देर में पकाया और जनाब तो देर हो रही है, तो टाइम निकले जा रहा है, अजान हो रही है, अजान हो गई है, तो आप नहीं नहीं थोड़ा भी बाकी अजान खा लें, सब कुछ कर सकते हैं, मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि वो टाइम बहुत पहले से आपको पाबंदी लगा देते हैं, ठीक है। तो वो है टॉयलेट टाइम, जहाँ पर हल्का सा धारी सा फर्क आ जाए, इसी तरह खोलने बंद करने का है, खोलने का है, धारी सा फर्क आ जाए, यदि रोशनी से अंधेरे का हल्का सा बारीक सा फर्क, यानी रात की तरफ। अब क्या हुआ, अल्लाह कह रहे वैसे तो आप मुबाशरत कर लें, बेहूदा गुफ्तगू कर लें रातों में, लेकिन अल्लाह कह रहे वला तुबाशिरून वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, अगर मसाजिद में जो आखिरी 10 आश्रा में कुछ लोग मर्द हजरात मसाजिद में एतिकाफ कर रहे होते हैं, एतिकाफ आखिरी 10 अशरे में मर्द हजरात, यूं ये लिखा है वला तुबाशिरून वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, देखिए अरबी में लिखा है आकिफून आकिफून फिल मसाजिद, नजर आ रहा है अरबी में मसाजिद, मसाजिद जमाए मस्जिद की, मसाजिदों में जब आप हजरत इतकाफ कर रहे हैं, कुरान मजीद में इतकाफ लिखा हुआ है, मसाजिद लिखा हुआ है, इतकाफ कर रहे हैं आखिरी 10 अशरे में, तो आप औरतों के साथ मुबाशरत ना करें, ठीक है। लेकिन हमारे ये क्या हो रहा है कि औरतें इतकाफ कर रही हैं घर में, ये सुना है आप लोगों ने, हम अगर कमरा बंद करके बैठ गई और जरा घर में खाना आदमी का खा रहा, इतकाफ में बैठी बेगम, ये किसने उनको कि कौन कह रहा है औरतों से घर में इतकाफ करो, कहां लिखा, कौन सी आदमी लिखा हुआ है, कहां लिखा हुआ है, वो अल्लाह कह रहे हैं मसाजिद में अगर मर्द इतकाफ कर रहे हैं तो वो औरतों से मुबाशरत ना करें, यहां घरों में बैठ बैठ के इतकाफ हो रहा है, पता नहीं किस किस्म का इतकाफ हो रहा है, क्यों हो रहा है, अल्लाह का सिस्टम समझ लें आप, देखें अल्लाह ने ये बातें जो कही है इसके पीछे एक वजह होती है, हर बात की एक वजह है, औरतों को मेंस्ट्रुएशन साइकिल होते रहते हैं, होते नहीं होते, कोई औरत गारंटी कर सकती है कि उस जमाने में उसको मेंस्ट्रुएशन ना हो, तो अल्लाह ऐसा कानून उनको, अल्लाह उनको मतलब एक तरह से रिलैक्स कर रहा है इस बात से, आप उसमें ना परेशान है, नहीं हम तो बैठेंगे रात में इतकाफ में, मस्जिद मस्जिद में नहीं बैठ सकते, मौलवी ने मना किया मस्जिद में बैठ, कहां लिखा है मस्जिद में तुम बैठो जाके, मर्दों कह रहे तुम मुबाशरत नहीं करो औरतों से, वहां अगर मस्जिद में आ जाए वहां पर तो क्या करना चाह रहे हैं वहां पर आप, तो मर्दों से मना करा जा रहा है। अब मसाजिद में इतकाफ के मैं वैसे समझा दूं, इतकाफ का मतलब होता है ठहरना, तो अब क्या होता है, यानी मस्जिद फर्ज करिए, ये तो है नहीं, मस्जिद राम ले लें आप, मस्जिद राम एक मस्जिद मसाजिद है जो वहां सेंटर फोकस है, तो वहां पर क्या होता है कि अगर मैं पाक हूं या इवन खवातीन जो वहां पाक होती हैं वो फजर की सलाह के लिए नहा धो के तैयार होकर वजू करके जाके मस्जिद राम में जाके बैठ गई फजर की सलाह के लिए, अब वो फजर की सलाह से लेके जोहर तक उन्होंने अपना वजू मेंटेन किया हुआ है, कुरान की तलावत हो रही है, तदब्बुर कर रही है, गौर कर रही है, सब कुछ कर रही है, और जनाब जोहर का टाइम आ गया तो वो बाहर निकल के, क्योंकि इतना रश होता है कि वो जाके वजू नहीं करेंगे न मर्द करते, तो जोहर भी सलात कायम कर लेते, जब तक के टॉयलेट न जाए आदमी मर्द या औरत, सब लोग वहां मसाजिद में नमाजें पढ़ते रहते हैं, समझ रहे मेरी बात को आप, या आंख लग जाए सो जाए तो फिर उठ के वो जाएगा वजू करने के लिए। बहरहाल तो बताने का मकसद ये कि अगर कोई अब कह रहा आप हम पे मैं पाबंदी नहीं लगा रहा हूं, मैं ये बताना चाह रहा हूं कि अल्लाह ताला ने एतकाफ का मतलब ठहरना होता है कि कुछ भी वक्त ठहर जाए, लेकिन 10 अशरा जो जिस तरह के मर्द औरत ठहरते हैं, जिस तरह मर्द बैठते हैं एतकाफ में, तो वो कहते हैं लैलतुल कदर से हम मायूस हो जाएंगे साहब अगर हम नहीं बैठेंगे रात में मस्जिद में आके, तो अगर आप पाक हैं वैसे आप वक्ती तौर पर बैठ जाए, कौन इसको कौन मना कर रहा है, मस्जिद में जाने से मना थोड़ी कर रहा हूं मैं, लेकिन जिस तरह आदमी 10 दिन तक बैठ जाता है बिल्कुल पाबंदी से, सिर्फ बाथरूम के लिए बाहर जाता है या उसके लिए जाता है फिर वापस मस्जिद में बैठ जाता है, तो औरतों जो है उसकी वजह से उनको प्रॉब्लम आ सकती है, तो आप भी बैठ सकते हैं जाके बैठ जाए कोई भी थोड़े से टाइम के लिए, ये जहन में रखें कि अगर आपके साथ प्रॉब्लम हो जाए यानी साइकिल हो जाए तो आप आ जाए इतकाफ से, क्योंकि ये पाबंदी लगा रखी है कि साहब कि जनाब वो आपको पता ही है कि इसमें साइकिल में नमाजें नहीं सलात कायम की जाती, तो मैंने कहा कि कुरान मजीद में जैसे अल्लाह कह रहा है कि मस्जिद में मस्जिद राम में भी औरतें होती हैं, पूरी दुनिया में मस्जिद में औरतें होती हैं, तो वो ठहर सकती हैं, लेकिन घर पे जाके इंतजाम भी तो कोई करेंगे ना, घर पे आप वरना वो भी बैठ जाएंगे आप भी बैठ जाएंगे तो घर में कौन करेगा, आपका नौकर नहीं है किसी के, तो और कोई प्रॉब्लम आ जाए किसी वजह से, तो इसलिए बच्चे हैं और बातें हैं तो ऐसे थोड़े जब फारिग होकर आगे बैठ जाए थोड़ी देर के लिए मस्जिद में, कौन मना कर रहा है।
प्रॉपर जिस तरह लिखा है, तो बहर अल्लाह ने मना कर दिया, तुम उनके साथ मुबाशर घरों में इतकाफ कहीं लिखा हुआ, घरों में कोई आदमी, क्योंकि यहाँ माशरे में कानून बना रखा है कि मसाजिद में मर्द हजरात नमाजें पढ़ें, औरतें घरों में पढ़ें, तो लिहाजा औरतें इतकाफ घर में कर लें, ये बनाया हुआ, ये गलत, बिल्कुल गलत सिस्टम है। इंडिया और इंडिया चिलौन इंडिया ये क्या नाम है पाकिस्तान और बांग्लादेश का कानून है, ये अल्लाह के कुरान का, और बाहर दोनों दुनिया के मसाजिद में है, वर्ल्ड में वहाँ मसाजिद में मर्द भी बैठे हुए हैं, औरतें भी आ रही हैं, औरतें भी बैठी हुई हैं, ठहरना इतकाम मतलब डिवोट होना थोड़े से, तो ये अल्लाह की हदूद है, इनके करीब मत जाओ। अल्लाह ताला वाजे करता है आयतें ताकि तकवा अख्तियार करो, यानी हिफाजत करो। अब वापस आ जाइए उस पिछले पहले पेज पे कि रमदान के महीने की गिनती क्या है। सूरह अल बकरा 2 उसकी 184 आयत है, अय्याम मादूदात फमन कान मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फईदतुम मिन अय्याम उखर व अलल लजीना युतीकूनहु फिदयतुन ताआमु मिस्किन फमन ततवा खैरन फहुवा खैरुल्लाह वन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। गिने हुए दिन, लेकिन जो कोई तुम में से मरीज हो या सफर हो वो दूसरे दिनों में गिनती पूरी करे, और वो लोग जो घिर जाएं, एनसर्कल्ड हो जाएं, क्लोज हो जाएं, घिर जाएं, तो वो फिदिया दे दें, एक मिस्कीन को खाना खिलाएं। जो खुशी से नेकी करेगा, बेहतरी करेगा, तो उसी के लिए बेहतर है, लेकिन तुम अगर रोजे रखो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। अच्छा, अब अय्याम मादूद, यहाँ पर गिनती का क्या मतलब है कि हमारे पास महीने रमजान का जो महीना है वो 29 और 30 से वेरी करता है, तो अल्लाह ताला ने 30 दिन के रोजे नहीं लिखे हुए, यहां गिनती लिखा अय्याम मादूदात, यानी गिनती के दिन है वो, उसमें आप गिनती करें। तो हर महीना जो होता है 29 का होता है या 30 का होता है, तो रमजान का महीना जो है वो 29 या 30 जो भी महीना आएगा उसी हिसाब से वो गिनती पूरी होगी उसकी। तो यहां लिखा अय्याम मादूदा, गिनती के दिन है ये, गिनते हैं आप तो वो गिनने जाते हैं। अब क्या होता है, अब अगर आप मरीज हैं या सफर पर हैं तो उसकी गिनती दूसरे दिनों में पूरे कर लें, ये तो सिंपल बात समझ में आती है। अगर आप उस पर हैं यानी सफर पे हैं, सफर का मैं एक बात बताता चलूं कि सफर में एक ऐसा सफर है, जैसे मैं यहाँ कराची में रहता हूँ और डिफेंस से, अब आप अगर आप न्यू कराची जाएं ये भी अच्छा खासा दूर सफर हो जाएगा, 1-1.5 घंटे का सफर है, लेकिन टाइम चेंज नहीं हो रहा है। जहां पर टाइम डिफरेंस आ जाता है, कोई ऐसा आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं जहां पर टाइम डिफरेंस का मतलब होता है पाकिस्तान या हर मुल्क या हर इलाका जो होता है, शहर या गाँव या मुल्क जो होते हैं उनमें टाइम डिफरेंस है, हर जगह सूरज निकलना गुरूब होना एक इलाका होता है, एक खास इलाका, एक महदूद इलाका होता है, उसके अंदर अगर आप रह रहे हो तो उसमें टाइम डिफरेंस नहीं होता। लेकिन अगर आप बड़ा जैसे कराची का और शायद इंडिया का टाइम डिफरेंस है ना, आधे घंटे है, लाहौर में फ़र्क है, अभी आता है टीवी पे आता है ना इस्लामाबाद लाहौर, उसका कहला अभी वहाँ का वक्त हो गया नमाज का और मगरिब का, आप देख रहे हैं फ़र्क आ रहा है। तो सूरज जो है वो हर जगह, अब अगर मैं ट्रैवल ऐसा कर रहा हूँ जहाँ पर टाइम का फर्क आ रहा है तो मैं रोजा नहीं रख सकता। ऐसा सफर मैं कर रहा हूं, हवाई जहाज से करूं या मैं गाड़ी से करूं, जबरदस्ती मैंने देखा लोग सफर यानी रोजा ऐसा रखते चाहे कुछ भी, रोजा रखना ही रखना है। अल्लाह कह रहे सफर में अगर हैं तो आप बाद में गिनती पूरी कर लें, बाकायदा रोजा रख के जहाज में बैठ रहे हैं, क्योंकि मना कर दिया ना अल्लाह, सफर में नहीं रखो, उसी में रखना है। तो सफर मैंने बता दिया है कि ऐसा सफर जिसमें टाइम डिफरेंस आ रहा है तो आप रोजा छोड़ दें, और अगर टाइम डिफरेंस नहीं आ रहा है तो आप हवाई जहाज से भी जा रहे हैं तो आप रख ले रोजा, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि टाइम डिफरेंस नहीं है। एग्जैक्टली अगर फर्स्ट के कराची से उड़ते हैं और हैदराबाद उतर जाते हैं और टाइम में डिफरेंस नहीं, अगर सुन रहे हैं मेरी बात को आप, तो उसमें आप रोजा रख सकते हैं। लेकिन अगर टाइम में डिफरेंस आ गया तो वो सफर में फिर आप गिनती बाद में पूरे करें। इसी तरह मरीज हैं, अब आप ऐसे मरीज हैं कि चोट लगी भी मेरे कहीं हाथ पे जख्म लगा हुआ, मैं रोजा रख सकता हूं। अब मैं तलाश कर रहा हूं ऐसी सिचुएशन की जिसमें मैं रोजा चाहे कुछ भी हो जाए रखू ही रखू। अब मैंने देखे हैं लोग इतने सीरियस बीमार, हमारे एंसेस्टर्स बुजुर्ग हजरात सख्त बीमार हैं, तकलीफ में परेशान है और बहुत ही बुरी हालत है, मगर साहब रोजा रख रहे हैं, डॉक्टर मना बेहोश हो गिर पड़ गई, मैं सही बता रहा हूँ रोजे रख लें। अल्लाह कह रहे बीमारी में आप छोड़ दे, बाद में पूरे कर लें अगर उसका कंडीशन है,
तो कंडीशन अल्लाह ने, अब आपके पास ये चॉइस होती है कि आप ऐसे अगर बीमार हैं जिससे आप रोजा नहीं रख सकते तो आप छोड़ सकते हैं, और अगर आप ऐसे बीमार नहीं है तो आप रोजा रख लें, सही है। लेकिन आगे बड़ी अजीब बात लिखी हुई है, वअललजीना युतीकूनहु फिदयतुन ताम मिस्कीन, और अगर आप घिर जाएं, यहां जो लफ्ज है युतीकूनहु जो है ये मतलब एंसल्ट हो जाए या घिर जाएं, तो उसमें फिर एक आदमी को खाना खिला सकते हैं। और नीचे अगर कहते हैं तुम बेदी से अगर कुछ करना चाहो तो बेहतर है, और अगर तुम रोजे रखोगे तुम्हारे लिए बेहतर है। तो अब जनाब ये एक कंडीशन आ गई जिसमें रोजा भी रखा जाता है तो बेहतर है, और ये भी कह दिया कि अगर तुम एक आदमी को खाना खिला दो तो वो भी कर सकते हो, मगर घिर जाओ, अगर खामखा ही नहीं किसी बात में आप घिर जाएं, किसी बीमारी में किसी ऐसी चीज में घिर जाएं जिसमें आप नहीं रख सकते रोजा, तो मैं आपको एक कंडीशन बता रहा हूं कि वो कौन सी कंडीशन में जिसमें आप घिर जाएं। उसके पास आपके पास चॉइस होगी कि भाई या तो आप किसी आदमी को खाना खिला दें, और यह चॉइस होगी कि आप रोजा भी रख सकते हैं बाद में, उस दिन उस जमाने जिस पर घिरे में उस पर नहीं रख सकते आप, यानी घिरने के अलावा की बात हो रही है। तो एक तो देखिए कि एक ऐसा टाइम फैक्टर है, मैंने आपसे बताया जैसे आप हवाई जहाज में ट्रैवल करते हैं तो टाइम डिफरेंस आ जाता है, जब टाइम डिफरेंस अगर आप ये तो कराची पाकिस्तान, अगर आप यूरोप जा रहे हैं अमेरिका जा रहे हैं तो अगर यहां से मैं फ्लाई करूं अमेरिका तो पता नहीं वही तारीख हो जाती है, पता नहीं है? पीछे हो जाती है साहब, यानी हमने यहाँ फजर की नमाज पढ़ के चले वहां वापस जाके फिर फजर की नमाज पढ़नी पड़ गई, इस तरह की बात करें है? पता नहीं क्या हो जाएगा। तो इस तरह के टाइम बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाएगा तो उसमें आप घिर जाते हैं, आप नहीं रखें रोजा। लेकिन मैं फर्ज करिए अगर आप जो आपने अक्सर सुना होगा अगर नॉर्थ पोल पर कोई आदमी रह रहा है, लोग यहां की फिक्र नहीं फौरन नॉर्थ पोल पे चले जाते हैं, वहां रोजा कैसे रखेगा आदमी, कहने साउथ पोल पे अव्वल तो वहां इतनी बर्फ हो रहेगा कौन, और अगर फर्ज करो है भी वहां आप रह रहे हैं जो आपको परेशान नहीं, सवाल है मेरा, मैं हूं गया तो नहीं हूं लेकिन मैं रोज पूछ रहा हूं आपसे सवाल बताइए, छह महीने का अगर दिन है और छह महीने की रातें हैं तो वहां रोजा कैसे रखेंगे हम भाई? देखिए जो यहां पहले से आ रहा है उनसे मैं सवाल नहीं कर रहा, आप सोचें छह महीने दिन निकला हुआ है, छह महीने दिन ही दिन है तो रोजा कैसे रखेंगे हम, सवाल कर रहा है एक आदमी मुझसे, कोई बता सकता है कैसे रखेंगे? छह महीने दिन ही दिन है, अब रमजान का महीना आ गया दिन ही दिन है, रोजा कैसे रखूंगा मैं? नहीं आ रहा जहन में, आपको मैंने टाइमिंग्स बताई थी, टाइमिंग्स बताई थी, वो टाइमिंग्स क्या थी, जब रात और दिन का फर्क हो, नहीं समझे आप भाई, रात थी रात हो रही है, रात अंधेरा हो रहा है इस वक्त, अब जब सुबह होगी सुबह होने से पहले, रात रात रहा और सुबह होने से पहले फिर सुबह शुरू हो गई, रात और दिन का फर्क हो गया, लेकिन अब जब वहां पर दिन ही दिन है तो रात दिन का फर्क नहीं हो रहा, समझ रहे हो, दिन ही दिन है तो रात दिन का फर्क नहीं हो रहा, तो रोजे वहां नहीं रखेंगे आप, कैसे रखेंगे बताएं, जब जब टाइम ही अल्लाह ने बता दिया रात दिन का बारीक सब धागे जितना फर्क हो तो आप रोजा बंद कर दें, तो वहां तो दिन ही दिन है रात आई नहीं रही। मगर याद रखें सलाह जो कायम करते हैं वो सूरत से करते हैं आप, नमाजें जो हमारी पांच टाइम की जो नमाजें हैं 5 times a day वो सूरत के टाइमिंग से चल रही है, तो वहां सूरज तो पूरे वक्त नजर आ रहा है तो वहां पांचों टाइमिंग की सलाह तो कायम कर लेंगे आप, क्योंकि वो तो एक खास टाइम है सूरज से कैलकुलेट कर लिया आपने घड़ी। लेकिन रमजान का जो है वो रात दिन का फर्क होना जरूरी है वहां पर, क्योंकि रात में तरावी पड़ी जाती है, रात में हलाल किया अल्लाह ताला ने बीवियों के साथ फजूल गुफ्तगू करने का, तो रात और दिन का फर्क होना जरूरी है। अगर दिन ही दिन है तो रात दिन तो रोजा नहीं रखेंगे वहां पर, तो आप घिर गए ऐसे एनवायरमेंट में तो वहां फिदिया दे दे एक आदमी को खाना खिला दे, मगर वहां जबरदस्ती वो अंधेरा करके लेकिन मैंने तो अंधेरा कर लिया अब मैं रोजा रख सकता हूं, बाहर तो दिन हो रहा है अल्लाह की तरफ से दिन हो रहे हैं, इसी तरह स्पेस में अगर आप हैं फिर वही वाली बात सूरज की मूवमेंट घड़ी वॉच जो घड़ी है हमारे अंदर 24 hours घड़ी है, हमारे अंदर इंसान के अंदर 24 घंटे की घड़ी चल रही है जिसमें 6 to 8 घंटे वो सोता है, बाकी जो 16 घंटे है ना 16 घंटे वो जागता है, इस 16 से 24 घंटे की जो घड़ी उसके अंदर है
आप यकीन करिए, जो जब आप ट्रैवल करते हैं वेस्ट से या ईस्ट तरफ ट्रैवल करते हैं, जो घंटों का डिफरेंस आता है, तो जेट लैग क्या है, वो आपकी घड़ी डिस्टर्ब हो गई ना, आपकी घड़ी तो उसी हिसाब से चल रही है और आपने पता नहीं वो वहां दिन से रात इधर से उधर चले गए, तो जेट लैग होता है कि आपकी घड़ी आपने आपके जो माइंड में घड़ी है वो तो वही टाइम शो कर रही है, या 8 घंटा या 16 घंटा या 12 घंटा या 24 घंटा, कि मैं इतने घंटे सोया, इतने घंटे जागा, इतने घंटे ये हुआ, अपनी घड़ी के हिसाब चल रहा है। लेकिन वो दूसरे मुल्क में आने से कोई और सिस्टम में आ गया, वहां पर कोई और सिस्टम चल रहा है, कोई और डेट चल रही है, तो वो आपका माइंड भी उसको टाइम लगता है उसको। तो आपका जो जिस तरह आप स्पेस में अगर आप चले जाएंगे तो 24 घंटे की घड़ी चल रही है आपके अंदर सूरज की, जिसमें 6 घंटे आप 8 घंटे सो रहे हैं, बाकी आप दिन में जाग रहे हैं। तो वहां नमाज सलात कायम करना जो टाइम है वो सोलर से, सूरज से, सोलर सिस्टम है वो सूरज से। लेकिन रमजान और शव्वाल और ज़िका ज़िलहज हज का जो महीने हो, ये महीने जो है ये चांद से, अल्लाह ताला ने चांद से रखे, इसमें फिर आप रात दिन के फर्क अगर नहीं हो रहा है तो वहां रोजे नहीं रखेंगे, तो उसके लिए आप आदमी को फिदिया दे दें। अब मैं वहां रह रहा था, अब मैं अब यहां आ गया, तो मेरे पास दोनों चीज हो गई, फिदिया भी दे सकता हूं और खाना भी खिला सकता हूं। तो यहां आगे लिखा है, अगर तुम रोजा रखोगे वो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो उस घेरी कंडीशन से जब मैं बाहर आ जाऊं तो चॉइस मेरे पास है, अगर मैं आदमी को खाना खिला दूं या मैं क्या करूं, रोजा रख लूं, तो रोजा रखना क्या लग रहा बेहतर है। इसी तरह वहां पर अगर आप बीमार हैं इसी सीवियर बीमारी में, ये सारी मैंने आपको बता दी, स्पेस की जर्नी भी अगर आप स्पेस में जहां पर दिन रात नहीं हो रहा, उसमें अगर आप मैं वहां जाके रह रहा हूं, मेरी घड़ी 24 घंटे तो चल रही है, मैं सलात तो कायम कर लूंगा यूं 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 के सब तरह, लेकिन रोजा नहीं रख सकता क्योंकि वहां दिन रात का फर्क ही नहीं आ रहा। इसी तरह मेंस्ट्रुएशन साइकिल है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल में लेडीज क्या कहें, छोड़ देंगी रोजे क्योंकि ताहरत नहीं होती उन्हें, बाद में वो क्या करना चाह रही है, खाना भी खिला सकती है और रोजे रखना बेहतर है। बाबा हम खाना खिला देंगे।